हेलो मॉम्स, बेबी को सर्दी या खांसी हो जाए तो ये होम रेमेडीज जरूर ट्राई करें। अगर बेबी को ड्राई कफ हो, गले में खराश हो और बेबी 1 साल से ऊपर हो तो आधा चम्मच फ्रेश अदरक का रस लेकर आधे चम्मच शहद में मिलाकर बेबी को दिन में 1 मरतबा दें। ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं, थोड़ी सी क्वांटिटी ही काफ़ी होती है। अगर बेबी को कफ के साथ बलगम हो, बेबी का चेस्ट हैवी लगता हो और चेस्ट से खड़खड़ की आवाज़ है तो काली मिर्च सिर्फ चुटकी भर पीसी हुई आधा चम्मच शहद में मिलाकर दिन में 1 मरतबा दें। ज़्यादा काली मिर्च देना ठीक नहीं, बस हल्की सी काफ़ी है। अगर बेबी की नाक बंद हो, रात को सांस लेने में मुश्किल हो तो अजवाइन हल्की सी गर्म करें, कॉटन कपड़े में बांध कर चेस्ट या बैक पर 5 to 7 मिनट्स तक रखें। पोटली ज़्यादा गर्म ना हो, बस नीम गर्म होनी चाहिए। सोते वक्त बेबी का सर हल्का सा ऊपर रखें, रात की कफ में कमी आती है। अगर बेबी को बुखार, सांस का मसला या दूध पीना कम हो जाए तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। अगर आपने ये टोटके पहले ट्राई किए हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं।